नमस्ते दोस्तों, आज हम सोनस का साउंड बार केवल उसके अंदर बार ही आता है। आज वो हम ओपन करेंगे। एकदम प्रीमियम साउंड बार आता है दोस्तों। भारत की इसकी प्राइस जो है लगभग 1 लाख है। अगर आप इसे लेना चाहते हो तो 1 लाख के अंदर तक आता है। सारे फॉर्मेट में अलग अलग है। प्रीमियम साउंड बार आएगा डॉल्बी एटमॉस के साथ, क्लियर वॉइस है, स्मार्ट फीचर के साथ, फ्यूचर अपग्रेड ऑप्शन दिया हुआ है, ARC के साथ आता है। सोनस सब ईयर 300 स्पीकर्स हैं इसके अंदर। सोनस का वॉइस कंट्रोल है, HDMI इनबिल्ट दिया हुआ है। HDMI का एक केबल आता है बॉक्स के अंदर, जैसे आपने देखा, और इसके अंदर पावर केबल आता है और काफ़ी ज़बरदस्त है दोस्तों। देख सकते हो आप, पैकिंग भी काफ़ी ज़बरदस्त आता है। वाईफाई 6 के साथ ब्लूटूथ 5.3, HDMI, ARC, एप्पल एयरप्ले 2, ज़बरदस्त है दोस्त, ज़बरदस्त। एंड्रॉयड, AI टेक्नोलॉजी वगैरह सब चीज़ दिए हुए हैं इसके अंदर। 9.1.4 चैनल्स के साथ आता है। ज़बरदस्त है दोस्तों, आप देख सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छा है। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा है। अब देख सकते हो, सोनस है। थैंक यू दोस्तों, मेरे वॉचिंग वीडियो को देखने के लिए। सब्सक्राइब कीजिए, मेरा सपोर्ट कीजिए चैनल को। आगे मैं ऐसे ही वीडियो आपको बनाते रहूं।